अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके लिए ज़बरदस्त सी जो है चिकन विंग्स की यखनी पुलाव की रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत ही शानदार और बहुत ही मज़ेदार ऐसा चिकन विंग्स यखनी पुलाव आपने पहले कभी नहीं खाया होगा। शानदार इसमें मसाले जाएंगे। यखनी बनाने के लिए क्या क्या चीज़ें इसमें ऐड होंगी वो सब मैं आपको इस रेसिपी में बताऊंगी। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलें आज हम मिलकर बनाते हैं बच्चों बड़ों का सबका फेवरेट चिकन विंग्स की यखनी पुलाव की रेसिपी। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एवरीवन, सबसे पहले हम ले लेंगे ये चिकन के विंग्स हैं। मैंने इनको अच्छी तरह से वॉश कर लिया नमक और सिरके के पानी से। इनको हम वॉश करने के बाद इनको ड्राई कर लेंगे थोड़ा सा कपड़े के साथ। तो ये देखिए मैंने इसकी स्किन के साथ लिए हैं। आप चाहें तो इसकी स्किन को जो है रिमूव भी कर सकते हैं। ये देखें इस तरह से खींच के आप इसको रिमूव कर सकते हैं। मैंने स्किन के साथ लिए हैं। ये तकरीबन है 3 पाव के करीब ये चिकन विंग्स हैं। साथ हमें लेंगे एक बड़े साइज का टमाटर, 3 हरी मिर्चें ले लेंगे, इसके अंदर ऐड करेंगे। इसके अंदर जाएंगे यखनी के लिए जो है सौंफ जाएगी 1 टेबल स्पून, जायफल जावित्री थोड़ी थोड़ी सी जाएगी और 1.5 टेबल स्पून जाएगा साबुत धनिया, ये इसके अंदर ऐड करेंगे। साथ कुछ जो खड़े मसाले ये जाएंगे, लौंगे 5-6 जाएंगी, बादियान का फूल जाएगा, 2 बड़ी इलायचियाँ जाएंगी, 1 टेबल स्पून ज़ीरा जाएगा, काली मिर्चें 10-15 जाएंगी और 1 दालचीनी का टुकड़ा जाएगा। इसके बाद इसके अंदर ऐड कर देंगे 1 बड़े साइज़ का प्याज। ये भी मैं आपको बताऊंगी कब हमने शामिल करना है। और घी जाएगा तकरीबन 1 कप के करीब। घी ज़रा हम ज़्यादा लेंगे, वो मैं आपको बताऊंगी आगे चल के क्यों लिया है। अब हम ले लेते हैं एक कढ़ाई। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे ये जो 1 कप ऑयल है ये शामिल कर देंगे। आप चाहें तो घी भी ले सकते हैं। और ये जो मैंने आपको खड़े मसाले बताए थे ये इसमें शामिल कर देंगे और इसको रोस्ट कर लेंगे ऑयल के अंदर। ज़बरदस्त सा जब ये रोस्ट हो जाएगा तो इसमें ऐड कर देंगे ये प्याज कटा हुआ 1 बड़े साइज़ का। इसको हम हल्का गोल्डन ब्राउन करेंगे, ज़्यादा गोल्डन ब्राउन ना कीजिएगा। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो मैं इसके अंदर शामिल कर दूंगी 1 टेबल स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट। आप चाहें तो पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छी तरह से भून लेते हैं। ये देखिए लहसुन अदरक भी भून गया। अब बारी आ जाती है चिकन विंग्स की। ये हम डाल के इसको 4 से 5 मिनट के लिए ना इसके साथ फ्राई कर लेंगे। चिकन विंग्स का जो है कलर चेंज हो जाएगा तो फिर हम इसके अंदर जो है यखनी के लिए जो स्पाइसेस हैं वो ऐड करेंगे। इतना ज़बरदस्त ये चिकन विंग्स का पुलाव बनकर रेडी होगा। बच्चे बड़े शौक से खाएंगे, उंगलियां चाटते रह जाएंगे और इतना सॉफ्ट बनेगा कि मज़ा आएगा खा के। अब नमक डाल देंगे, इस पे ज़रूरत ऐड करेंगे। इसमें रेड पेपर 1 टीस्पून ऐड किया। आप अगर बच्चों की वजह से नहीं डालना चाहती तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इसको भून लेते हैं इसके साथ ताकि विंग्स के ऊपर ना ज़बरदस्त सा मसाला लग जाए। अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी 1 लीटर पानी डालूंगी। आप अपने चावलों के हिसाब से पानी ऐड कीजिएगा यखनी के लिए। तो ये मैंने 1 लीटर पानी ऐड कर दिया है और यखनी के लिए इसको अभी हम मिक्स करते हैं। और इसमें जो अभी यखनी वाले मसाले जाने हैं थोड़े बहुत वो भी मैं आपको दिखा दूं। ये वाले हैं जो धनिया साबुत और सौंफ और जायफल और जावित्री। ये हम इसके अंदर नेट वाली बाउल मिल जाती है इजीली मार्केट से। अगर आपके पास नहीं है तो आप मलमल के कपड़े के अंदर ये चीज़ें डाल के और यखनी के अंदर डाल सकते हैं। इससे ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा और खुशबू इतनी कमाल की आएगी ना हमारे पुलाव के अंदर के मज़ा आ जाएगा। तो इसको इजीली ये देखें इस तरह से बंद कर देते हैं। इसके अंदर हुक लगा हुआ होता है। इसको ये देखें ऐसे मैं फोल्ड करूँगी और इसके अंदर हुक है, इसको इस तरह बंद कर देंगे। और ये हमारा देखें ज़बरदस्त सा जो है बॉल रेडी हो गया है। ये अब हम यखनी के अंदर डाल देंगे। इससे ये है कि अर्क निकलता जाएगा मसालों का और जो ये सौंफ वगैरह है ना ये मुंह में नहीं आएगी। तो ये ज़बरदस्त रहता है। ये देखें ये मैंने इसको अंदर डिप कर दिया इसके। अब हम इसको कवर कर देंगे 15 से 20 मिनट के लिए यखनी को। तो ये देखें 15 से 20 मिनट हो गए हैं एवरीवन। यखनी की ज़बरदस्त सी खुशबू आना स्टार्ट हो गई है कमाल की। तो इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर से ये निकाल लेंगे। इसका तकरीबन सारा जो अर्क है ना मसालों का वो शामिल हो गया है यखनी के अंदर। और अगर आप इसको चाहें तो चटनी वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे ये हम टमाटर और हरी मिर्चें। इसको डाल के और इसको मिक्स कर लेते हैं। ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा। टमाटर मैंने इस टाइम ऐड किए हैं। टमाटरों का ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा। 5 मिनट के लिए इसको रख देते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये यखनी जो है परफेक्ट रेडी हो गई है। अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद इसके अंदर हमने जो बनास्पति चावल भिगो कर रखे थे ना आधा घंटा पहले, ये मैंने 3 गिलास ले लिए हैं। ये मैंने भिगो कर रखे थे, बहुत ज़बरदस्त बनते हैं। ये हम इसके अंदर शामिल कर देंगे और हमारी मज़ेदार सी जो चिकन विंग्स पुलाव बनकर रेडी होगी कि बच्चे और बड़े बड़े शौक से खाएंगे।
आपने पहले कभी नहीं खाया होगा इस तरह का पुलाव बना के, तो ज़रूर बनाइएगा। इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद पहले मैं इसको 5 मिनट के लिए जो है थोड़ा हाई फ्लेम के ऊपर रखूंगी, और जब इसका थोड़ा पानी ड्राई हो जाएगा तो फिर इसे लो कर दूंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जो है इसका पानी काफ़ी जो है ड्राई हो गया है। इसको हम एक दफ़ा मिक्स कर लेते हैं, और इसमें एक और चीज़ शामिल करेंगे। शुरू में जो हमने काफ़ी ज़्यादा जो ऑयल डाला था, उसमें से मैंने थोड़ा ऑयल निकाल लिया था मसाले वाला, तो वो अब मैं इसके अंदर इधर शामिल कर दूंगी। इसको बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर देगा। आप लोग भी ऐसे कीजिएगा। और इसको अब हम लो फ्लेम के ऊपर 7 मिनट के लिए दम पर रख देते हैं। तो फ्रेंड्स देखते हैं, ज़बरदस्त सा जो है ये हमारा विंग्स चिकन विंग्स यखनी पुलाव बनकर रेडी हो गया। माशाल्लाह क्या खुशबू आ रही है, कमाल का बनकर ये रेडी हुआ है। इसको बहुत हल्की हाथों से हम मिक्स कर लेते हैं, और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि चावल बिल्कुल भी नहीं टूटा, खिला खिला और बड़ा लंबा लंबा सा चावल बनकर ये रेडी हुआ है। ये देखिए माशाल्लाह, ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह। चलें, तो फिर अब मैं इसको फ्लेम बंद कर दिया। 5 मिनट के लिए इसको कवर करके रख देती हूँ। 5 मिनट के बाद सर्व करेंगे। तो दूसरी तरफ हम ले लेते हैं, ये हमने ट्रे ले ली है, इसके अंदर अब हम ये चावल ऐड करेंगे। ये देखिए जी माशाल्लाह माशाल्लाह, खिले खिले से कितने ज़बरदस्त शानदार सी खुशबू आ रही है। ये हमारे चिकन विंग्स पुलाव बनकर जो है वो रेडी हो गए हैं। मैं इसको जो है सर्व करूंगी। देखें क्या कमाल के लग रहे हैं, शानदार खुशबू आ रही है, और इतने मज़े के, बच्चों और बड़ों के फेवरेट। आप इसको अपने फ्रेंड्स के साथ भी और अपने घर के अंदर जो है गेस्ट हैं उनके साथ भी शेयर कर सकते हैं। मैंने दही का रायता बनाया है। इसके अंदर दही में मैंने नमक मिर्च डाला है, भुना जीरा डाला है, और चिली फ्लेक्स ऐड किया है। ये हमने इसके साथ रायता बनाया है। आप चाहें तो सलाद भी बना सकते हैं, वरना ये इसी के साथ बहुत टेस्टी लगेगा। इतना मज़ा आएगा आपको इसको खा के कि आप कहेंगे वाह, कमाल ही हो गया, आपने पहले कभी इस तरह का पुलाव नहीं खाया होगा। तो एवरीवन, आपने ये अपने घर में ज़रूर बना के बच्चों और बड़ों को खिलाना है। वो आपके ना इस पुलाव के ना जो है शौकीन हो जाएंगे। तो चलें, अब मैं आपको ना इसको टेस्ट करके दिखाती हूँ कि ये किस तरह का बना है, और आपको विंग्स भी दिखाऊंगी कि कितने सॉफ्ट और कितने ये जूसी बनकर रेडी हुए हैं। तो फ्रेंड्स, अब इसके ऊपर दही का जो रायता हमने बनाया है ये इसके ऊपर ऐड कर देंगे। वाह जी वाह, क्या ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा। तो चलें टेस्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी, कमाल का लग रहा है दही के रायते के साथ भी, और वैसे भी कमाल का फ्लेवर आ रहा है। तो फ्रेंड्स, आप मेरी इस रेसिपी को एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखें, चिकन विंग्स जो हैं कितने सॉफ्ट बनकर रेडी हुए हैं। हड्डी जो है इसकी बोन्स वो भी अलहदा हो रही हैं, और जो गोश्त है वो भी उसका कितना ये सॉफ्ट होकर ये बनकर रेडी हुआ है। तो आई होप आपको ये मेरी चिकन विंग्स की यखनी पुलाव की रेसिपी अच्छी लगी होगी। इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली ज़बरदस्ती रेसिपी के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। जब तक के लिए आप मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।